अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज हम बनाएंगे हड्डियाँ गोश्त का शोरबा। एक तरीके से ये नहारी स्टाइल होगा, लेकिन ये नहारी नहीं, बहुत ही मज़ेदार हम शोरबा बनाएंगे। झटपट रेडी होता है ये। चलिए चलते हैं रेसिपी की तरफ। देखिए मैंने ले लिया है अच्छे से गोश्त, हड्डी नली वाला। ये देखिए मैंने इसको अच्छे से धो लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी कोतमीर और करियापा। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा सॉल्ट। मैं 1 टेबलस्पून सॉल्ट डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से डालिएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से खड़े मसाले, मिर्ची, शाजीरा, इलायची, काली मिर्ची का पाउडर और चकला हम इसमें डाल देंगे। जो बच्चों को सर्दी हो गई है, खांसी है, तो इस तरीके का शोरबा आप बना के पिलाइएगा। ये शोरबे से सर्दी ज़ुकाम जिसको भी होता है ख़त्म हो जाता है। और अब ये देखिए हम डालेंगे थोड़ा सा तेल। तेल हम ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हड्डियों का गोश्त का ही बहुत ज़्यादा सूप छूटेगा। चलिए अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी आपको अच्छे से डालना है ताकि आपका शोरबा अच्छे से ज़्यादा बने। देखिए पानी में डाल दी हूँ। अब हम इसको अच्छे से 4-5 सीटी लगा कर पकाएंगे। ये देखिए 4 से 5 सीटियाँ मैंने लगा लिया है। ये देखिए गोश्त हमारा अच्छे से गल चुका है, हड्डियाँ, नलियाँ, हर चीज़ गल चुके हैं। ये देखिए अब हम इसको और थोड़ी धीमी आंच पे पका लेंगे। ये देखिए हमारा शोरबा ज़बरदस्त बन चुका है। मैं थोड़ा कोतमीर उसके ऊपर से डालूँगी। बहुत अच्छी इसकी खुशबू आ रही है, ज़रूर आप इसे ट्राई करिएगा। ये देखिए यहाँ पे मैंने फ्राई पैन लिया है, इसमें डालूँगी थोड़ा सा ऑयल। बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल हम डालेंगे। अब मैं इसमें डालूँगी प्याज। प्याज को हम अच्छी तरीके से डार्क ब्राउन कर लेंगे। ये देखिए प्याज हमारी अच्छे से तले जा चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्ची कलर देने के लिए। इसको भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए गोश्त का शोरबा हमारा अच्छे से रेडी हो गया है। ये देखिए तेल मैंने बिल्कुल कम डाला है, लेकिन तेल इसका चिकना कितना अच्छी तरीके से छुटा है। चलिए अब हम इसमें डालेंगे तली हुई प्याज। ये देखिए इसका बहुत ही अच्छे से कलर आया है। ये देखिए आप चाहे तो इसके अंदर चावल का आटा या फिर थोड़ा सा गेहूं का आटा लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप इस तरीके से ही रखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और ये बहुत ही सूपी टाइप, बहुत मज़ेदार ये बना है। तो चलिए हम इसे करेंगे डिश आउट। तो ये देखिए मैंने कर लिया है इसे डिश आउट। बहुत ही मज़ेदार ये बन के रेडी हुई है। आप ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।